गोलगप्पों में अजीब व गरीब चीजें डालकर खाऊं। तो सबसे पहले मैं गोलगप्पे लेने के लिए गोलगप्पे के ठेले पर चला गया। गोलगप्पे पार्सल करके मैं गार्डन आ गया और फिर गोलगप्पे में मैंने चॉकलेट डालने के लिए चॉकलेट को अनरैप किया और गोलगप्पे में डालकर मैंने टेस्ट किया। तो गोलगप्पे का टेस्ट नहीं आ रहा था बल्कि चॉकलेट का टेस्ट आ रहा था। अब बारी थी मिर्ची की। 2 मिर्ची तो नहीं जा रही थी। फिर मैंने 1 मिर्ची डाली गोलगप्पे में, वो भी नहीं जा रही थी। फिर उसका आधा हिस्सा किया और उस आधे को मैंने डालकर टेस्ट किया। तो यार मिर्ची काफी ज्यादा तीखी थी, जिस वजह से मेरा पूरा मुंह जल गया और हालत खराब हो गई। फिर अब बारी थी रसगुल्ले की। इतना तीखा खाने के बाद मैंने रसगुल्ला डाला गोलगप्पे में और जैसे ही उसको मैंने ट्राई किया तो यार पूरा मुंह मेरा मीठा हो गया। तीखा खाने के बाद मीठा खाने का अलग ही मजा है और चैलेंज मैंने कंप्लीट कर लिया।